नाम मनोज कुमार सुमन है। ठीक है, मैं 3 महीना का योगा कोर्स करके आया हूँ। आप लोगों को सूत्र नीति के बारे में बता रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, करके दिखा रहा हूँ। उसको देखिए आप लोग ध्यान से। हाँ, ये तो मोबाइल में भी दिखा रहे बोलता है इसको करने से आपको खराटा का बीमारी, साइनस का प्रॉब्लम जड़ से खत्म हो जाएगा। इसमें बंद कर रहा है। देख सकते हैं हर आदमी के बस का भी नहीं है करना जो सर कर रहे हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, ये तालियां बजाओ भाई, तालियां बजाओ। हम लोग हकीकत में देख रहे हैं। तालियां तालियां। देखिए दोनों नाक से निकलता है। अच्छा अच्छा, ये अभी एक ही नाक से दिखाऊंगा आज, इसलिए कि खाना खा के जो है नहीं करना चाहिए, इसको खाली पेट में करना चाहिए, समझे ना? खाली पेट में करने की चीज़ है। खाना खा लिए थे इसलिए जो है नाक से करके दिखा दिया। धन्यवाद।